जुमे के दिन कोई भी शख्स 5 मिनट का वक्त निकालकर अपने लिए ये वजीफा अगर पढ़ ले, पढ़ने वाला शख्स अल्लाह की बारगाह में अगर सच्चे दिल से हाथ उठाकर दुआ करेगा, वो दुआ भी फौरन कबूल होगी और उसको पढ़ते पढ़ते उसकी परेशानियां मुश्किलात दूर हो जाएंगी, उसकी जिंदगी में खुशियां आ जाएंगी। अल्लाह उसको ऐसी ऐसी जगह से मदद भेजेगा, ऐसी ऐसी उसकी जिंदगी में कामयाबी की खुशखबरियां आएंगी जहां से एक इंसान की अकल काम करना बंद कर दे, वहां से ये वजीफा अपना असर करता है। वजीफे को बहुत जल्दी से समझें, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे भी शेयर